तो मिर्जा ने स्टोरी सुनाई थी कि आप शायद इंडिया ए या अंडर 19 में पाकिस्तान गए थे और आपने उनको बहुत रन मारे थे, बहुत ज़्यादा रन मारे थे और उनने अपनी टीम को जो है बताया था कि ये प्लेयर आ रहा है, इसको ज़रा ध्यान से खेलना। फिर आप जब नेशनल साइड में आए तो पहले मैच में जब आप कम रन पे आउट हुए तो वो जिन लोगों ने आपके बारे में खौफ फैलाया था उनको बहुत ट्रोल करते थे वो लोग कि ये तुम किसके बारे में बोल रहे थे। फिर आपने तीसरे मैच में जब 150 बनाया तो फिर वो लोग वापस ट्रोल करने लगे थे। तो आपको कुछ स्टोरी याद है उसकी जब आप फर्स्ट टाइम वो गए थे? स्टोरी नहीं, मैंने इंस्टा पे देखा था सो दे सेड कि ये मारता है, ऐसा करता है, वैसा करता है। तो मैं बांग्लादेश सीरीज में आई हैडंट स्कोर्ड, सो उसके बाद वापस जब वो बैठे थे पाकिस्तान के अगेंस्ट, आई गॉट माय फर्स्ट सेंचुरी। सो दे सेड कि ऐसा मारता है।